एक कुत्ता रोज अपने मालिक का स्टेशन पर इंतजार करता था। वो हर आती हुई ट्रेन को ध्यान से देखता है, जैसा इस बार जरूर वही होगा। लोग रोज गुजरते हुए कहते, वो कभी वापस नहीं आएगा। कोई हंसता, कोई अफसोस करता, पर कुत्ता कुछ नहीं बोलता। वो रोज उसकी जगह आता रहा, चाहे धूप हो या बरसात, चाहे दर्द हो या खामोशी। क्योंकि वफादारी को सवालों की जरूरत नहीं होती, उससे सिर्फ भरोसा चाहिए होता है। और कभी-कभी इंतजार का इनाम भी मिलता है।